हाँ बोलो। आपका गेट गंदा हो गया, साफ कर दूं? ठीक है कर दो। हो गया बेटा, पैसे ये लो अंकल। ठीक है बेटा, अब इनका करता हूँ। इसको तो मैं मजा चखाती हूँ। अरे अंकल आ जाओ, शरबत पी लो। धन्यवाद बेटा। पियो पियो। ये क्या हो रहा है?